आइए 3D की मदद से समझते हैं कि आखिर हमें हिचकी क्यों आती है। हमारे पेट में यह डायाफ्राम मौजूद होता है जो कुछ इस तरह से फूलता और सिकुड़ता है और हमें सांस लेने में मदद करता है। इसके अलावा हमारे वोकल कॉर्ड की ये ग्लोटिस मसल भी सिकुड़ती और फूलती रहती है। हालांकि कई बार जल्दी जल्दी खाना खाने और ज्यादा मात्रा में कार्बोनेटेड ड्रिंक पीने के चलते हमारा डायाफ्राम इस तरह से फूल जाता है और उसे सही तरह से काम करने के लिए जगह नहीं मिल पाती। ऐसे में डायाफ्राम और ग्लोटिस मसल के बीच का कंपोजिशन बिगड़ जाता है और ये मसल गलत समय पर बंद होने के चलते हम सही से ऑक्सीजन नहीं ले पाते, जिसके चलते हिचकी की आवाज आती है।